अस्सलामुअलैकुम गाइस, मेरा नाम है अनस और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। और आज का ये मेरा जो साउंड वीडियो है ये आपके लिए है। और अगर ये वीडियो आप सीधा डाउनलोड करके अपलोड कर देते हो तो आपको कोई कॉपीराइट इश्यू नहीं होगा। सिर्फ आपने इस वीडियो की लिंक कॉपी करके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा देनी है, ठीक है। तो अगर आप अपने वीडियोस में यूज़ करना चाहते हैं ये साउंड्स तो भी आपको कोई कॉपीराइट श्योर नहीं होगा, ठीक है। तो बिना किसी वक्त शोरी के शुरू करते हैं हम अपने साउंड्स वीडियो। हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पैसा ही पैसा होगा। ए उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। ओ बेटा मौज कर दी, मौज कर दी वाह बेटे वाह। क्या माइला। Oh no! I owed him up. गाइस, इन साउंड इफेक्ट्स को आप अपने वीडियो में आराम से यूज़ कर सकते हो, कहीं से कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। बस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, क्योंकि इनको कलेक्ट करने में बहुत मेहनत लगता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय।